कफ सिरप से मौत मामले में एक और एक्शन हुआ है। बच्चों को सिरप लिखने वाला डॉक्टर प्रवीण सोनी निलंबित हुआ है। कल छिंदवाड़ा पुलिस ने की थी आरोपी डॉक्टर की गिरफ्तारी, ये सबको पता है। बड़ी खबर बता रहे हैं आपको, मध्य प्रदेश कफ सिरप से मौत मामले में बड़ी कार्रवाई हुई है। बच्चों के लिए सिरप लिखने वाला डॉक्टर प्रवीण सोनी निलंबित कर दिया गया है। कल छिंदवाड़ा पुलिस ने की थी आरोपी डॉक्टर की गिरफ्तारी, निलंबित कर दिया गया है डॉक्टर को। यह बड़ा एक्शन मध्य प्रदेश से जो सिरप पीकर बच्चों की मौत हुई उसमें लिया गया। अंबुज मेरे साथ लाइव हैं भोपाल से, लगातार 3 दिनों से इसको लेकर के एक के बाद एक बड़े अपडेट्स दे रहे हैं। अंबुज, डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई हुई है, निलंबित कर दिया गया है। जी बिल्कुल आशीष, अब जिस तरीके से रिपोर्ट्स सामने आई हैं और ये पूरे मामले की गंभीरता को देखते हुए एक के बाद एक कार्रवाई हो रही है, चाहे वो पूरी दवाओं को पूरे प्रदेश में बैन करने की बात हो, चाहे डॉक्टर की गिरफ्तारी की बात हो, और अब डॉक्टर को निलंबित भी कर दिया गया है। और इस डॉक्टर पर आरोप है कि इलाज में लापरवाही बरती है। इसी डॉक्टर ने जो बच्चे थे जिनकी मौत हुई है पूरे मामले में, उनको ये कफ सिरप जो है प्रिस्क्राइब भी किया था। और कहीं ना कहीं नॉर्म्स का भी उल्लंघन किया गया है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे छोटी उम्र के थे, 5 साल तक के बच्चे ज़्यादातर थे इसमें, और उनको इस तरीके की गाइडलाइन भी जारी की जाती है, दी जाती है कि कफ सिरप एक तो प्रिस्क्राइब नहीं करना चाहिए। इन्होंने कफ सिरप भी प्रिस्क्राइब किया और ऐसा भी आरोप लग रहा है कि डोज भी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया था, जिसके चलते इन्हीं लापरवाहियों को देखते हुए डॉक्टर की गिरफ्तारी भी हुई है और अब उसे निलंबित भी कर दिया गया है। बने रहिएगा। सरकारी डॉक्टर था, निलंबित किया तो कौन सा बड़ा एहसान किया। मैं बार बार सवाल कर रहा हूं, पहले करना चाहिए था। मैं जरा इससे जुड़ी हुई और खबर बता देता हूं। कफ सिरप को लेकर अब केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकारें तक अलर्ट हैं। अगर ये मुस्तैदी, हम सवाल कर रहे हैं, अगर ये मुस्तैदी पहले दिखाई होती तो शायद 18 मासूमों की जान बच जाती। बड़ा सवाल कर रहे हैं हम, 18 माताओं की कोख सूनी नहीं होती। एबीपी न्यूज ये सवाल कर रहा है। 18 घरों में मातम न पसरा होता। अगर सरकार में बैठे हुक्मरान थोड़ी भी सुध लेते तो शायद ना तो मासूमों की जान जाती और ना ही बच्चों को अस्पताल में जिंदगी की जंग लड़नी पड़ती। अगर मध्य प्रदेश और राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री दवा कंपनी को क्लीन चिट देने के बजाय पहले ही जांच कर लेते तो इन 9 निहालों की जान बचाई जा सकती थी। लेकिन ये हुक्मरान मौतों पर पर्देदारी कर रहे थे। यही है, इसी का नतीजा यह हुआ कि अब तक जहरीले सिरप से 18 बच्चों की मौत हो चुकी है। कौन जवाब देगा? मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में ही 14 बच्चों की जान चली गई है। यह आंकड़ा और भी बढ़ सकता है, आपको बता दूं। अपनी जिंदगी मौत की जंग लड़ रहे हैं ये बच्चे। राजस्थान में जहरीले सिरप से 3 मासूमों की मौत हो गई है। हालांकि सिरप से मौत की पुष्टि नहीं की गई है अब तक। और अब सिरप में जहरीले पदार्थ का खुलासा होने के बाद केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकार, दोनों ही सरकारें अब एक्शन मोड में नजर आ रही है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु और केरल में सिरप बैन कर दिया गया है। पहले क्यों नहीं किया गया? यही सवाल तो हम एबीपी न्यूज पर लगातार कर रहे हैं। वहीं केंद्र सरकार के स्वास्थ्य सचिव ने आज शाम 4 बजे एक बैठक बुलाई है, जिसमें सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वास्थ्य सचिव और ड्रग कंट्रोलर्स जुड़ेंगे। इस मीटिंग में दवाओं की गुणवत्ता और कफ सिरप के इस्तेमाल पर चर्चा होगी। पहले कर लिया होता तो शायद ये नौबत नहीं आती। बहरहाल आज शाम के 4 बजे ये बड़ी अहम बैठक होनी है। अंबुज, वापस आता हूं आपके पास। आपसे मैं बात कर रहा था, बड़ी जानकारी आप दे रहे थे इसको लेकर। जैसा मैंने कहा, सरकारी डॉक्टर थे, उनको निलंबित कर दिया गया है। उचित कार्रवाई पहले कर लेते। अंबुज, शाम को 4 बजे बैठक है, उस राज्य के अधिकारी भी जुड़ेंगे। मैं ये सवाल आपसे जरूर करना चाहता हूं, कल भी किया था। एक सिरप के बारे में तो पता चल गया, इसकी तफ्तीश कौन करेगा कि जाने ऐसी कितनी दवाइयां सिस्टम में घूम रही हैं, क्या उन पर भी कोई क्रैकडाउन होगा? लोगों की जिम्मेदारी तय होगी या नहीं? जी आशीष, बिल्कुल आज एक महत्वपूर्ण बैठक केंद्र सरकार के द्वारा, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा बुलाई गई है और निश्चित तौर पर ये विषय उठेगा ही। मध्य प्रदेश पर विशेष तौर पर फोकस होगा, क्योंकि ये जो मामले आए हैं ये प्रदेश से ही आए हैं। और अब तो हमने कल भी सवाल पूछा था, जब ड्रग कंट्रोलर से बात की थी हमने प्रदेश के, कि क्या ऐसी और भी दवाइयाँ मार्केट में मौजूद हैं जिनमें जो मानक के विपरीत हैं या मानक से अलग या
उनसे ज़्यादा कंटेंट कई तरह के गलत तरीके के मिलाए गए हैं जो स्वास्थ्य के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। तो जांच की बात की जा रही थी, लेकिन निश्चित तौर पर आज जो एक बड़ी मीटिंग बुलाई गई है, एक बड़ा मुद्दा ये भी होगा, क्योंकि ये कफ सिरप है जिसमें बच्चों की मौत के बाद ये मामले सामने आ गए। न जाने अभी कितनी ऐसी दवाइयां हो सकती हैं। आप बने रहिएगा मेरे साथ, अंबुज बने रहें। अभी पहले खबर बता दूं, राजस्थान में जहरीले सिरप पर गर्मा गई है सियासत। बच्चों की मौत मामले में सरकार के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है। राजस्थान में कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कांग्रेस नेताओं ने सरकार के खिलाफ जुलूस निकाला है। तस्वीरें देखिए, ये राजस्थान में कैसे अब राजस्थान की सरकार के खिलाफ वहां पर मोर्चा खोल दिया गया है। राजनीतिक पलटवार कांग्रेस की तरफ से किया जा रहा है। कांग्रेस नेताओं ने सरकार के खिलाफ वहां जुलूस निकाला है, जो हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। सरकार को घेरने की कोशिश की जा रही है कांग्रेस पार्टी की तरफ से। बच्चों की मौत मामले को लेकर राजस्थान में कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ मोर्चा निकाला। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, सरकार के खिलाफ ये इस तरह से मोर्चा निकाला गया। मोहम्मद मोइन हमारे साथ हैं, जयपुर से हमारे ब्यूरो हेड सीधे जुड़ रहे हैं। मोहम्मद मोइन, तस्वीरें हम दिखा रहे हैं कि कैसे कांग्रेस ने अब राजस्थान की सरकार को घेरने के लिए ये मोर्चा यहां निकाला है। क्या अभी भी ये प्रदर्शन वहां चल रहा है? जी बिल्कुल, देखिए कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, पूर्व कैबिनेट मंत्री हैं प्रताप सिंह खाचरियावास, और उनकी अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ताओं के जो कार्यकर्ता हैं वो आज सड़कों पर उतरे हुए हैं। कफ सिरप पीने के बाद 3 बच्चों की जो मौत हुई है उसे लेकर सरकार पर हमलावर हैं। इस पूरे मामले में जो जिम्मेदार लोग हैं उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई किए जाने की मांग कर रहे हैं, और जो चिकित्सा मंत्री हैं उनके इस्तीफे की मांग की जा रही है, और पीड़ित जो परिवार है उनको उचित मुआवजा दिए जाने की मांग की जा रही है। तो कहा जा सकता है कि इस मुद्दे को लेकर जो कांग्रेस पार्टी है लगातार सरकार पर हमलावर है, इसे सरकार की नाकामी बता रही है, और साफ तौर पर यह आरोप लगाया जा रहा है कि जो सरकार बच्चों का इलाज नहीं करा सकती है, बच्चों को मौत के मुंह में ढकेल देती है, उस सरकार को सत्ता में बने रहने का। मोइन, आपने तस्वीरें दिखाई, मेरे साथ बने रहिएगा। जो लीड कर रहे हैं इस मोर्चे को, जो आप तस्वीरें दिखा रहे हैं, प्रताप सिंह खाचरियावास, कांग्रेस के बड़े नेता, पूर्व मंत्री भी हैं। सुन लेते हैं पहले वो वहां क्या कह रहे हैं। ये विरोध प्रदर्शन नकली दवा को लेकर हो रहा है, और ये विरोध प्रदर्शन इसलिए हो रहा है क्योंकि सरकार को यही समझ नहीं है कि यदि आप नकली दवा बेचोगे तो फिर लोग बचेंगे कैसे। तो सरकार को जवाब देना पड़ेगा, और दवा के नाम पर किसी की कीमत पर जहर को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। 3 बच्चों की मौत हुई है, लेकिन सरकार बोल रही है कि दवाई खाना चाहिए। देखिए, सरकार तो उन कंपनियों को बचाना चाहती है जिनसे पैसे लिए हैं। तो ये सरकार में भ्रष्टाचार, दवाई के नाम पर भ्रष्टाचार कर रही है सरकार। इससे ज़्यादा पाप क्या हो सकता है? और ये जो कर रही है सरकार वो बिल्कुल गलत है। इसको लेकर कांग्रेस सड़कों पर उतरी है, और किसी भी कीमत पर सरकार की इस तरह की कार्रवाई को स्वीकार नहीं किया जाएगा। देखिए, चिकित्सा मंत्री और मुख्यमंत्री दोनों जिम्मेदार हैं, और उनको जवाब देना पड़ेगा। वो तो कंपनियों को बचाने में लग गए। पहले तो कह रहे थे कंपनी की गलती है। ये आपने देखा प्रताप सिंह खाचरियावास राजस्थान में क्या कह रहे थे, कांग्रेस कैसे मोर्चा निकाल रही है। इस बीच मध्य प्रदेश सरकार, माफ कीजिएगा, कफ सिरप में खामी है, इस पर राजस्थान की भजनलाल सरकार को अभी भी शक है। प्रदेश में 3 बच्चों की मौत के बाद भी राजस्थान की सरकार कफ सिरप को मौत की वजह नहीं मान रही है। उस खांसी की सिरप देते ही है ना, मैंने 24 तारीख को दवाई दी तो वो बच्चे मतलब उसको लेते उल्टी कर दिए। 1 घंटे बाद में दोनों बच्चे एक साथ बेहोश हो गए। करीब 1 बजे उसको दवाई 1 ढक्कन दी, 2 ढक्कन दे के उसको पर चला दिया, फिर वो बेहोशी की बेहोश हो गया 4-5 बजे। 27 तारीख को सुबह 4 बजे उसकी लैब पर मिली थी खांसी की शीशी से, मतलब बेहोश हो रहे बच्चे। इसकी 2 जांचें करी है, इसके अंदर कोई ऐसी पदार्थ नहीं पाई गई जो जानलेवा हो सकती है। ठीक है मंत्री जी, हमने आपकी बात मान ली। राजस्थान में स्वास्थ्य मंत्रालय की जिम्मेदारी आप संभाल रहे हैं, तो आपको ही कफ सिरप के बारे में ज्यादा खबर होगी। आप जो कह रहे हैं उसके मुताबिक हमने मान लिया कि बच्चों की मौत कफ सिरप के सेवन से नहीं हुई, क्योंकि आप जांच करवा रहे हैं और जांच के बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचेंगे।
लेकिन माननीय मंत्री जी, जरा ये बताइएगा कि अगर जांच में बच्चों की मौत के पीछे खांसी वाली दवा की ही भूमिका सामने आई, तब क्या आप उन बच्चों की मौत की जिम्मेदारी लेंगे? ये भी बताइए कि राजस्थान के जो माता पिता कफ सिरप से अपने बच्चों की मौत का दावा कर रहे हैं, क्या वो गलत है? हमने निष्पक्ष होकर इसकी पूरी जांच की। हमारे ड्रग कंट्रोलर ने और RMSCL जो दवाई खरीदती है, ये दोनों ने मिलकर इसकी 2 जांचें करी है। इसके अंदर कोई ऐसी पदार्थ नहीं पाई गई जो जानलेवा हो सकती है। हम आपको आगाह इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपकी पार्टी की ही सरकार वाले मध्य प्रदेश के मंत्री भी पहले कफ सिरप को बच्चों की मौत की वजह नहीं मान रहे थे। फिर उन्हें तमिलनाडु सरकार की एक रिपोर्ट मिली और उनकी आंखें खुल गई। बाकी तो प्रदेश में आपकी सरकार है और सरकार अभी जांच कर रही है। ये जो है, ये दवाई है, ये 1,33,000 लोगों का सेवन कर चुके हैं इसकी दवाई के। ये यही कॉफ मेडिसिन का 1,33,000। कमाल की बात है कि राजस्थान की सरकार कह रही है कि ये सिर्फ पीने से 3 बच्चों की मौत नहीं हुई है। आपको बता देता हूं, जो DG मिला है ना, उसको वो एक इंडस्ट्रियल केमिकल है जिसको हाईली टॉक्सिक कहा जाता है। अगर ज़्यादा मात्रा में ले लें तो हम और आप बीमार पड़ जाएंगे। बच्चों के लिए और भी ज़्यादा खतरनाक होता है। इंडस्ट्रियल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये बात जब हमको और आपको पता है तो राजस्थान की सरकार को क्यों नहीं पता है? आंख खुले, कार्रवाई हो, यही मुहिम ABP न्यूज़ चला रहा है।